सर्दियों का मौसम है तो खांसी ज़ुकाम हो ही जाता है, ख़ास करके बच्चों को। तो उसी के लिए आज हम बना रहे हैं बेसन का शीरा। सबसे पहले 1 चम्मच घी में 1 चम्मच बेसन को अच्छे से रोस्ट कर देना है। फिर इसमें ऐड कर देने हैं कटे हुए बादाम और पिस्ता, साथ में ही 1 चुटकी ब्लैक पेपर पाउडर और 1 चुटकी हल्दी। फिर इनको थोड़ी देर रोस्ट करना है। फिर डाल देना है इसमें दूध को डालने के बाद इसमें केसर ऐड कर देना है। फिर डाल देनी है इसमें जैगरी पाउडर। फिर 1-2 उबाल आने के बाद थोड़ा सा बॉईल हो जाए अच्छे से, गरमा गरम इसको सर्व करो। सर्दियों में अगर आप इसको सोने से पहले लेते हैं तो बहुत ही अच्छी नींद आती है।